हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। तो मौसम चेंज की वजह से काफ़ी कोल्ड और फीवर हो गया था, तो अभी थोड़ा आराम आया। तो मैंने सोचा कि लाइए थोड़ा सा प्रोडक्ट रिव्यू कर दिया जाए। तो ये मैंने अमेज़ॉन से मंगाया है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। तो ये प्रोडक्ट है फेस ट्रिमिंग मशीन। वैसे भी सबके घर में ये मशीन होनी चाहिए। मौसम चेंज हो रहा है, विंटर भी स्टार्ट होने वाले हैं, तो सर्दी जुकाम कोल्ड कफ लगा ही रहता है। या फिर आप फेशियल के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये है फेशियल स्ट्रीमर 3 in 1। तो ये देखिए बहुत ही लाइट वेट है, लेकिन क्वालिटी वाइज बहुत ही अच्छा है। तो ये देखिए, ये इसमें पानी का माप दिया गया है कि आपको इतना मैक्सिमम पानी आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए, इसमें आप पानी डालेंगे, इस तरह से इसको लिड लगाएंगे और इसके ऊपर आप इसको इस तरह से फिट करेंगे और आप अपने फेस पे स्टीम ले सकते हैं। और दूसरा साथ में ये 2 दिए गए, इसको भी मैं लगा के दिखाती हूँ। ये आप सीधा आप नोज़ पे इनहेल कर सकते हैं, इनहेलर की तरह यूज़ कर सकते हैं। और तीसरा है ये, इसको आप पूरे फेस पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे बच्चे छोटे हैं, छोटे बच्चों को आप इस तरह से पास में रख दीजिए, तो इस तरह से स्टीम बन के निकलेगी। तो क्वालिटी वाइज देखा जाए तो बहुत ही अच्छा है। इसकी तार भी काफ़ी लंबी है, ईज़िली आपके प्लग तक पहुंच जाएगी। और इसमें इसके अलावा कोई एक्स्ट्रा बटन नहीं दिया गया है, बस यही है कि प्लग से ऑन ऑफ करना होगा। तो ये रहा छोटा सा रिव्यू स्टीमर का। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। बाकी ये बहुत ही रिजनेबल प्राइस में मिल गया था। तो अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ आप चेक कर लीजिएगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।